स्वागत है आज के इस ब्लॉग में। तो गाइस आज लॉन्ग ब्लॉग आ जाए 5 जनवरी और आज हम अपनी बुलेट का हेलमेट लेने जा रहे हैं न्यू। उसका रेट नहीं बताएंगे कहीं क्योंकि कोई वजह से नहीं बताएंगे। अभी हम रॉयल एनफील्ड के शोरूम जा रहे हैं और वहाँ जाके हेलमेट पसंद करेंगे, हेलमेट लेंगे। जहाँ से हमने हंटर ली थी वहीं से लेंगे या चाची की हट्टी पे से लेंगे। और गाइस ये बैक रेस्ट लगवाया था, इसका प्राइस मेरे को भी नहीं पता है। तो भाई अभी हम आपको आगे दिखाते हैं। अभी हम जा रहे हैं हेलमेट लेने। तो भाई जैसे कि अभी हम बाजार में आ चुके हैं। अभी तो रॉयल एनफील्ड बहुत दूर है, बाजार में नहीं पहुँच जाएंगे हम। सुनो साउंड सुना था भाई, पूरा क्या था। अरे मामले खड़े हैं अभी। सुनना भाई साउंड भाई, दोबारा साउंड चेक करो। सभी अंडर खड़ी हो चुकी है और ये रहा शोरूम 4K में है भाई वीडियो। आज तो दूसरा का फ़ोन लेके आए हैं, वही थोड़ी ना बुलेट की सोतन कहलाते हैं। आओ मिट्टी और तो वहाँ पे 350 में तब क्या रखी है। सेम चाहिए तो गाइस यही हिमालयन और वो गरीबें खड़ी है यार। ये तो बहुत अच्छी लग रही है। इसकी स्पीड कितनी है तो भाई गोरिल्ला ही मस्त लग रही है पूरी। क्या है अभी कोई हेलमेट नहीं मिल रहा सही से। पसंद तो आ गया पर कलर थोड़ा वैसे कुछ महंगे है। लुक तो भाई शानदार लग रहा है गोरिल्ला का भी और इसका भी। गाइस चाबी सबकी सेम है। यहाँ तो ये है यार, तो पूरे 2-4 हेलमेट देखे हैं भाई। पसंद तो ये वाला है और एक ये वाला पसंद आया। ये वाला भी सही लग रहा है गाइस। हेलमेट इसमें 2 वाइजर है और ये भी बिल्कुल सेम है दोनों के दोनों। 31 रुपए का ये देखिए गाइस, देख ले ये देखो देख सकते हैं। अभी कोई हेलमेट पसंद नहीं आया, पसंद आया तो लेके जाएंगे, वरना अपने हंटर का एक और साउंड सुनाएंगे। अभी जाएंगे तो घूम पूरी करवाएंगे, पूरी पेल देंगे 100 पे। पहले तो थी भाई, पर इसने वीडियो नहीं बनाई कैमरामैन ने भाई। चलो अब हम आपको दिखाते हैं, पसंद आएगा तो ले जाएंगे, वरना फिर पता ही है। तो क्या पसंद हर बार अपनी हंटर खड़ी है और ये इसकी चाबी और अभी इसकी घू घू की आवाज़ सुनना। और पहले आप हेलमेट देख लेना, तो अभी हम आपको सीधा आगे जाके दिखाते हैं बस। तो भाई हेलमेट ले लिया और ये हेलमेट और प्राइस मैंने पहले बोल दिया था। राइड करके आए, देखा था कितनी भाई 100 पे चल रही थी।
चलो भाई, इसी तरह व्लॉग अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बहुत बहुत ज़्यादा शेयर करिए। कमेंट में बताइए हेलमेट अच्छा था, कैसा था, कैसा था ये गाइस हेलमेट। देखो भाई, इसमें भी 2 वाइजर दिखाई दिया था। चलो भाई, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। इसी तरह बने रहिए हमारे चैनल के साथ।